बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सो क्लास प्रोटेक्शन सपोर्ट एंड मूवमेंट में हमने सबसे पहले जो स्टडी किया था दैट वाज द स्केलेटल सिस्टम। उसके बाद हमने उसके मस्कुलर सिस्टम भी हम स्टडी करेंगे। फिर हमने मूवमेंट की उसकी सपोर्ट को देखा दैट हाउ द एनिमल गेट्स द सपोर्ट फ्रॉम हिज स्किन एंड व्हाट आर द इम्पोर्टेंट कंपोनेंट्स ऑफ द स्किन लाइक हेयर लाइक फर लाइक शेल एक्सेट्रा। So now we will discuss the mineralized tissues of invertebrates. Okay, that what are the tissues that that are present in the invertebrate system? So first one is the cartilage. Cartilage is basically present in the skin in the muscular system, is the supportive tissue that makes up the major skeletal component. Okay, cartilage, when there is a word cartilage, there is a word bone related to the cartilage. Obviously bone has the cartilage tissues, okay? So the skeleton is made up of bones and bones contain cartilage tissues. So it is the most important component of some gastropods like invertebrates, chordates, jawless fishes such as hagfishes and lampreys and sharks. Okay, these are some of the invertebrates that contain cartilage tissues at the major supportive skeleton tissues, and it is lighter than the bone. Obviously, we mammals, humans, or if we move forward to amphibians and reptiles, they have hard bone structure. Like arthropod, they have hard and rigid structure, but it is very flexible for us. Okay, that is not rigid for us, but for the only organism. But it is, in according to amphibians and reptiles, they contain bone, but proper bonal system is not present in the invertebrate system. Okay, it gives these predatory fishes the speed and agility to catch prey. Obviously, bone kya hai? It is the hard skeletal system. Bone is the hard thing, theek hai? So cartilage are the tissues that form skeleton system of fishes that help them in swimming, in catching prey, and it is lighter than the bone. When it is lighter than the bone, it will help in swimming, it will help in going from one place to another, so that the aquatic animals could easily move freely and move from one place to another and free. It also provides buoyancy without the need for a swim bladder. Like they, when a fish don't contain any swim bladder, then they can move forward or backward in the water in the aquatic system, and the cartilage tissues help. Okay, the skeletal system of the vertebrates, skeletal system also contain cartilage. Our bones, human bones, also contain cartilage tissues that connect the muscular tissues to the bones. So the endoskeleton, obviously we have, human beings have endoskeleton, or mammals or amphibians and reptiles. They consist of two main supportive tissues, cartilage and bone. Okay, cartilage provides site for the muscle attachment. When the muscles attach to the skeletal tissues, they attach to the cartilage. They help in movement of joints, like when we bend or when we stretch our arms, fold our arms, fold our legs. But with the help of cartilage tissues, all this occurs, okay, and transmit the force of muscular contraction from one part to the body to the other during movement. Obviously, when we move forward or backward, our legs move, our arms move, our whole body move, okay. So this is the thing why cartilage tissues are important, and it consists of cells, fibers and cellular matrix, like the things present in the cell, the whole cellular components. That is the cartilage tissue. Now we are discussing bone tissue. Bone tissues are also called osseous tissues. They provide attachment of muscles and transmit the force of muscular contraction from one part of the body to another during movement. They are the same like cartilage tissues, but cartilage tissues are present on the bone, but bonal tissues, they are just connected to the bones and cartilage tissues. ठीक है,
कि जो मस्कुलर टिश्यूज होते हैं वो सबसे पहले किसके साथ अटैच होते हैं, कार्टिलेज टिश्यूज के साथ अटैच होते हैं. देन कार्टिलेज टिश्यूज विद द कनेक्शन ऑफ मस्कुलर टिश्यूज वो किसके साथ अटैच होते हैं, बोन टिश्यूज के साथ, जो कि हमारे बोन्स के साथ फिर अटैच होते हैं. हमारी बोन्स के अंदर जो मसल्स के अंदर इलास्टिसिटी पैदा होती है और हमारी बोन्स के अंदर जो है वो रिजिड स्ट्रक्चर पैदा होता है कि जैसे भी हम मूव करते हैं, मूवमेंट करते हैं, ये नहीं होता कि हमारे जो मसल्स हैं वो हमारे जो बॉडी है या हमारी बोन्स हैं उससे सेपरेट हो जाएं और हमारी हड्डियां अलग हो जाएं और हमारे जो हैं मसल्स वो अलग हो जाएं. ठीक है, बोन टिश्यूज जाहिर है ऑब्वियसली दे आर अटैच टू द बोन्स सो दे आर मोर रिजिड देन अदर कनेक्टिव टिश्यूज बिकॉज इट्स होमोजीनियस. ऑर्गेनिक ग्राउंड सब्सटेंस ऑल्सो कंटेन्स इनऑर्गेनिक सॉल्ट्स. They contain organic and inorganic components. Bone cells are in minute chambers called lacunae, which are arranged in concentric rings around osteanic canals. Okay, now look, I think we had studied this yesterday. Look, bone tissues are attached to the cartilage. This is the bone cell. This is your bone, osteon. These are the bone tissues, okay? Bone marrow is present. The bone tissues that contain osteocytes and cortical bone, all these are bone tissues. Okay, now we will study movement. The today's main topic is our movement. Non-muscular movement and muscular system, muscular. And non-muscular movement, all cells have some capacity to move and change shape due to their cytoskeleton, like amoeba. Amoeba has no definite shape, okay? They, wherever they move, in what direction, their shape just changes to that direction. Everyone is... Sabko clear ho raha hai? Ki main jo keh rahi hoon. Samajh aa rahi hai sabko? स्पॉन्जेस प्रोटोजोआंस एटसेट्रा. प्रोटोजोआंस प्रोटीज दे मूव थ्रू द सुडोपोडिया फ्लैजेला और सीलिया that involve contractile proteins, actin and myosin. Obviously, we studied earlier that pseudopodia are the foot for some invertebrate protozoans, and they contain actin and myosin. So that these are the proteins that are present in the pseudopodia that make them elastic, that don't make them rigid. Ke whenever they move, it breaks. It is very elastic. In the structure, in the formation, so that's when the organism, when the protozoan move, it moves freely with them. Okay, interactions between these proteins are also responsible for muscle contraction in animals. Obviously, muscular contraction in animals, actin and myosin filaments are present in muscles, so they help in the movement. They help in engulfing food. They help in the food vacuoles, and they help in other physiological activities and other chemical activities present in the body. Now, if we study amoeboid movement, amoebas also contain pseudopodia that are attached to the substrate. Their body, as they form, their plasma membrane also seems to slide over the underlying layer of cytoplasm. Always, the plasma membrane also moves when the amoeba move, when the pseudopodia move. Plasma membrane may be rolling in a way that is roughly analog to a bulldozer track rolling over its wheel. Like, look at this. के ये देखें, जब भी एक अमीबा मूव करता है वो क्या करता है कि वो रोल करके मूव करता है, क्योंकि उसकी ना ही कोई डेफिनेट शेप है, ना ही कोई उसके नीचे जो है वो फुट लगे हुए हैं. सुडोपोडिया फिलामेंट्स लाइक उसके अंदर अटैच होती हैं, जो कि क्या करती हैं, उसकी मूवमेंट में उसको हेल्प करती हैं. और वो क्या करते हैं, लाइक ए बुलडोजर ट्रैक रोलिंग ओवर इट्स व्हील, के जैसे वो एक गोल गोल, जैसे कि टायर है, व्हील है, वो गोल गोल जा रहा है. सिमिलरली लाइक दिस वे वो भी इस तरह क्या करती है, मूव करते हैं.
movement of the cell are you like you are looking in the picture. Endocytosis, pseudopodium, exocytosis. Similarly, exocytosis process occurs. Pseudopodium move, muscle contract. Amoeba move forward, muscle relax. The movement occurs. Now, ciliary and flagellar movement. Cilia are shorter and more numerous. They are present almost at every corner around the body. They are little in shape, but flagella, they are long in shape. Some like paramecium contain two flagella and jo ke inke antennas ki tarah hote hain, aur uske ilawa they whole body also contain cilia. Ciliary movements are coordinated, like they always coordinate. कि जैसे अर्थफॉर्म है, अर्थफॉर्म के इर्द गिर्द भी जो क्या है सीलियास प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं कोऑर्डिनेट करके एक दूसरे के साथ दे देन मूव, कि हमने एक ही डायरेक्शन में मूव करना है या फॉरवर्ड मूव करना है, आइदर मूव फॉरवर्ड और आइदर मूव बैकवर्ड. द एपिडर्मिस ऑफ फ्री लिविंग प्लेटफॉर्म्स एंड नेमार्टिनस इज अबंडेंटली सीलिएटेड. ऑब्वियसली प्लेटफॉर्म्स आर सीलिया सीलिएटेड एनिमल्स लाइक एंड स्मॉलेस्ट स्पेसिमेंस लाइक लाइस, ठीक है. They also contain cilia for the locomotion, lice, chewing lice, mites, or the lice present in the hairs. The larger platforms have retained ciliary creeping as the principal means of locomotion. Jo larger platforms hote hain, they have ciliary creepings as the principal means of locomotion. And the largest animals move by ciliary creeping, like jo largest invertebrates hote hain, they also contain the cilia. Their cilia are lengthened in shape than the smaller ones. Ye dekhen, ye flagellum hai, ye cilia hai. And they also contain the root. What is their root? Basal body is their root. Cilia ek branch se, ek basal body se. Oh, sorry for this inconvenience. Ab ek cilia jo hai, एक बेसल बॉडी से कितने ज्यादा जो है वो सीलियाज अराइव होते हैं, डिराइव होते हैं, बट वन बेसल बॉडी कंटेन ओनली वन सीलिया, ओके. एंड सीलिया फ्लैजेलम, सॉरी फ्लैजेला, सीलिया डू बैक एंड फोर्थ बीटिंग, बैक एंड फोर्थ मूवमेंट, बट फ्लैजेलम डू प्रोपेलर लाइक मूवमेंट, लाइक जिगजैग मूवमेंट, ओके. पैसिव पार्ट इन द मोशन, अंडरस्टूड. If anyone has problem, then you may raise hand or message me. An introduction to animal muscle. And muscle tissues has three important properties. Excitability, like irritability, extensibility, elasticity. They may extend, they may elastic in nature, and they may excite irritability. They respond to change in the different environments. Irritability क्या है कि वो जो होते हैं अपने आप को different environments के हिसाब से जो है adopt करते हैं अपने आप को, उसके मुताबिक जो है वो चेंज करते हैं. लाइक हम ह्यूमन बींग्स हैं, हम सर्दियों के अंदर हमारे मसल्स के जो है प्रोटीन्स और होती हैं, क्योंकि हमें शिवरिंग का प्रोसेस करना होता है. उसके अलावा हमें जो है गर्मियों में जो है हमें शिवरिंग की जरूरत नहीं होती, तो हमने क्या करना होता है कि उसके मुताबिक हमारी बॉडी को, हमारे मसल्स को जो है वो एक्ट करना पड़ता है, ओके. एनिमल्स मे हैव वन और मोर फॉलोइंग टाइप ऑफ टिश्यूज, लाइक हमारे पास जो है एक से ज्यादा टिश्यूज होती हैं. कार्डियक टिश्यूज हैं जो कि हमारे हार्ट के साथ अटैच है. कनेक्टिव टिश्यूज हैं, हमारे मसल्स के साथ अटैच होते हैं. स्मूथ मसल्स टिश्यूज हैं, हमारी कार्टिलेज टिश्यूज हैं, बोनल टिश्यूज हैं, ऑसिस टिश्यूज हैं. दे आर प्रेजेंट इन द एनिमल्स एंड द कॉन्ट्रेक्टाइल सेल्स ऑफ दिस टिश्यूज इज कॉल्ड मसल फाइबर. के इन टिश्यूज के जो होते हैं कॉन्ट्रेक्टाइल सेल्स, ये जब आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्ट होते हैं, अटैच होते हैं, तो वो क्या करते हैं मसल्स की फॉर्मेशन करते हैं, मसल फाइबर्स बनाते हैं. नाउ वी आर हेडिंग टूवर्ड्स द स्मूथ मसल्स. स्मूथ मसल्स आर कॉल्ड इनवॉलेंट्री मसल्स because higher brain centers do not control this contraction. Involuntary muscles कौन से होते हैं जिनको हम खुद control नहीं कर सकते, that are automatically controlled by themselves, that are not controlled by our brain or by us, ठीक है. Voluntary muscles जिनको हम control कर लेते हैं. ठीक है,
अब इनके अंदर आते हैं सिंगल न्यूक्लियस, स्पिंडल शेप्ड, अरेंज्ड इन पैरेलल पैटर्न टू फॉर्म शीट्स, लाइक दे आर प्रेजेंट इन द पैरेलल पैटर्न, के वो क्या बना सकें, शीट बना सकें, वो एक प्रॉपर जो है पैटर्न उसको फॉलो अप कर सकें, प्रॉपर लाइनिंग बना सकें. नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट स्ट्राइएटेड मसल फाइबर्स. Striated muscle fibers with single nuclei. Striated muscle fibers जो होते हैं, they contain only single nucleus and are common in invertebrates, but they occur in adult vertebrates only in the heart. Like we humans only contain striated muscle fibers in our heart, and they are called cardiac muscles. Heart contain cardiac muscles, and they have only one nucleus in them. Striated skeletal muscles, they are striated muscles with more than one nucleus, and they are all present in the human beings as well as in the other organisms. These are the cardiac muscles, these are the smooth muscles, and these are the skeletal muscles. Okay, aapko inme light or dark bands bhi nazar aa rahe honge. Muscular system of invertebrates. Muscular system जिसके अंदर आपकी locomotion आ जाती है, कि किस तरह जो है अपने muscles की वजह से जो है organism invertebrate को locomote करता है. A few functional differences among invertebrate muscles indicate some of the differences from the vertebrate skeletal muscle. Now, heading towards the locomotion of soft-bodied invertebrates, pedal locomotion. Pedal are connected to the foot. Pedal locomotion move by means of waves of activity in the muscular system that apply to the substrate. अब इसमें एग्जाम्पल आ जाती है फिशेज की भी, कि फिशेज जो होती हैं वो वाटर की जो वेव्स होती हैं उनके उनके पैरेलल जो है वो मूव करती हैं. ठीक है, जैसे जैसे वाटर जो है वो मूव करता है, फिशेज जो हैं अकॉर्डिंग टू दैट करंट, वाटर करंट या बायोन्सी, वो क्या करती हैं, मूव करती हैं, अपनी लोकोमोशन करती हैं. या फिर जो अदर इक्वेटिक एनिमल्स होते हैं, लाइक स्पॉन्जिस हो गई या कुछ क्रस्टेशंस हो गए या अर्थ फॉर्म हो गया. आप देखें अर्थ फॉर्म क्या है, अर्थ फॉर्म हैज अ हाइड्रोस्टेटिक स्केलेटन. अब इसके स्केलेटन के अंदर जो है वो वाटर प्रेजेंट होता है. क्यों? क्योंकि इसने जो है अपने आप को रोल भी कर लेना होता है. इसने अपने आप के ये ऑब्वियसली ज्यादा पानी के अंदर भी रहता है, तो ये अपने आप की जो मूवमेंट होती है उसको करता है. अच्छा, नाउ अर्थवर्म यूजेस हाइड्रोस्टैटिक स्केलेटन टू क्रॉल. ऑब्वियसली अर्थवर्म जो है वो क्रॉल करता है. ये देखिए, ये आपको उसके नीचे ब्रिसल्स नजर आ रहे हैं, ये बेसिकली उसके सीलियाज हैं, सूडोपोडियाज हैं, जो कि उनको क्या करते हैं, हेल्प करते हैं मूव आउट करने में. सबसे पहले थे सूडोपोडिया, फ्लैजेलास, फिर सीलिया. फिर जैसे जैसे एवोल्यूशन होती है तो क्या होता है कि वर्ड्स जो होते हैं वो चेंज हो जाते हैं. ठीक है, तो अब इसमें क्या अर्थवर्म में प्रेजेंट थे, ब्रिसल्स प्रेजेंट थे. ये अर्थवर्म का हेड है, अब उसने क्या करना है कि मूव करना है. Earthworm contain longitudinal muscles, okay, that are for relaxation, extension. जाहिर है एक ऑर्गेनिज्म जब रिलैक्स करे, कॉन्ट्रैक्ट करेगा, कॉन्ट्रैक्ट करने के बाद जब अर्थवर्म रिलैक्स करेगा तो उसके जो है मसल्स वो स्ट्रेच हो जाएंगे, वो लॉन्ग हो जाएंगे. देर आर longitudinal muscles, सर्कुलर मसल्स कॉन्ट्रैक्टेड. जाहिर है उसने सर्कुलर मूवमेंट करनी है. सर्कुलर मसल्स जो हैं ये रिलैक्स फॉर्म में है. ये आप देख रहे हैं पिक्चर में कि ये लॉन्गिट्यूडनल मसल्स जो हैं वो कैसे रिलैक्स करते हैं. सर्कुलर मसल्स जो हैं वो जब रिलैक्स पोजीशन में होते हैं, कॉन्ट्रैक्टेड पोजीशन में होते हैं, जब रिलैक्स पोजीशन में सर्कुलर मसल्स होते हैं तो वो उनका जो डायामीटर होता है वो अपना वाया जो है वो कम कर लेते हैं. लेकिन जब लॉन्गिट्यूडनल मसल्स जो होते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो सर्कुलर मसल्स रिलैक्स करेंगे, और सर्कुलर मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो लॉन्गिट्यूडनल मसल्स जो है वो रिलैक्स करेंगे. ठीक है, आई होप सबको समझ आ गई होगी. अगर किसी को नहीं आई तो यू मे रेज हैंड. ओके, लूपिंग मूवमेंट लाइक लीच, आर्किंग मूवमेंट आर इक्विवेलेंट टू द कॉन्ट्रैक्शन ऑफ लॉन्गिट्यूडनस मसल्स. इसमें क्या होता है कि लीच जो है वो मूवमेंट करती है अपने मसल्स को, जो है लॉन्गिट्यूड करती है. इसके अंदर सर्कुलर मसल्स की जो है वो इतनी मूवमेंट नहीं होती है. ठीक है, leech only move with the help of longitudinous muscles. अब polychaete worms हैं, move by the alternate movement of multiple limbs. अब उनके जो limbs हैं, यानी कि जो उनके साइडों वाले portions हैं, like flagellas वाले portion है, या podias हैं, जो उनके foot portion है, जो उसकी पूरी bodies के ऊपर present होते हैं polychaete worms के ऊपर,
वो अल्टरनेट करती हैं, वो हिलती हैं, तो क्या होती है उनकी मूवमेंट होती है. अच्छा, द वाटर वेस्कुलर सिस्टम ऑफ इकैनोडर्म्स प्रोवाइड अ यूनिक मीन ऑफ लोकोमोशन. Along each canal are reservoir, ampulla, and 2 feet water muscular echinoderms contain reservoir in their tube fields in their each and every part. Look, here is the starfish. Starfish contain radial canal. Water comes. These are the ampullas present in the fins of starfish. They are the tube filled stone canal. Starfish water vascular system provide the water pressure. Obviously water usme present hoga to kya karega, water pressure provide karega. Water pressure aayega body ke andar to hi jo hai starfish wo move karegi. Aur uske alawa uske jo feet hain unke andar water ki jo capacity hai wo increase hogi. To feet jo hain wo water ke andar jo hain apne aap ko move karenge. Agar unke andar water ki capacity khatam ho jaye to they are very light in weight aur wo kya karenge ki wo just मूवमेंट नहीं कर सकेंगे. वाटर क्या करते हैं, रिंग केनाल के अंदर मूव करता है. ये रिंग केनाल आप सबको नजर आ रही है. देन इनटू द रेज, और फिर रिंग केनाल के अंदर से जो ये जो रेज निकल रही है उसकी ये जो 5, 1, 2, 3, 4, 5 ये जो उसके लेग्स हैं इसके अंदर जो रेज निकल रही है क्या करेगा, वाटर उनके अंदर जाएगा. फिर वहां से जो है ट्यूब उनके सॉरी एम्प्यूला के अंदर जाएगा, और वहां से जो है उनकी ट्यूब फीट के अंदर, और फिर वहां से उनकी बॉडी के अंदर जाएगा. और फिर वाटर आल्सो एग्जिस्ट द बॉडी थ्रू द मेड्रीप्रियाइट. ये देखें ये जो है इसके ये रीजन है मेड्रीपोराइट, इसके अंदर जो है वाटर क्या करेगा, मूव करेगा, जो कि उसकी लोकोमोशन में हेल्प करेंगे. अब टेरिस्ट्रियल लोकोमोशन इन इनवर्टिब्रेट्स के इनवर्टिब्रेट्स जो होते हैं वो टेरिस्ट्रियल एरियाज में किस तरह से लोकोमोट करते हैं, वॉकिंग करते हैं, जैसे कि इंसेक्ट्स हो गए, बटरफ्लाइज टेरिस्ट्रियल में रहती हैं हाँ, बट वो फ्लाई करती हैं मोस्टली. उसके अलावा इंसेक्ट्स ही आ जाते हैं इसमें ज़्यादा. दे रिक्वायर्ड स्ट्रक्चरल सपोर्ट एंड दोज दैट कैन मूव क्विकली मेक यूज ऑफ रिजिड स्केलेटल एलिमेंट्स लाइक ग्रैसहॉपर. ओके, द लिम्स आर कम्पोज ऑफ अ सीरीज ऑफ जॉइंटेड एलिमेंट्स दैट बिकम प्रोग्रेसिवली लेस मैसिव टुवर्ड्स द टिप. अब उनके जो जॉइंट्स हैं, उनके जो लिम्स हैं, वो जो टिप होती है, फर्स्ट एंड होता है, वो प्रोग्रेसिवली लेस मैसिव होते हैं. वहाँ पे इतना ज़्यादा मैस नहीं फॉर्म होता. क्यों? क्योंकि उन्होंने उसको फ्लाई में भी और उन्होंने उसको टेरिस्ट्रियल पे क्रॉल करने में भी उसकी हेल्प करनी होती है. अब द लिम्ब प्लेन एट द बेसल ज्वाइंट विद द बॉडी कैन ऑल्सो रोटेट एंड दिस रोटेशन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर फॉरवर्ड मूवमेंट. ठीक है, अब टेरेस्ट्रियल लोकोमोशन इन इनवर्टिब्रेट्स. अब ये आगे फ्लाइट, यानी कि जो इंसेक्ट्स होते हैं वो उड़ते हैं, फ्लाई करते हैं. अब उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज को हम देखें तो आर्थ्रोपोड्स का जो एक्सोस्केलेटन है वो क्या है, क्यूटिकल से बना हुआ है. उसके अलावा वो रिजिड लाइट सा रिजिड स्ट्रक्चर भी होता है. Of flight involved from pterogite insects some million years ago. Okay, के अब arthropods जो start हुए थे वो pterygote से start हुए थे, और वो क्या था कि 100 million years ago पहले इनकी evolution हुई थी, और उसके बाद जो थी इनके अंदर वो flight का जो था वो scene आए थे. ठीक है, द बेसिक मैकेनिज्म फॉर फ्लाइट हैज बीन मॉडिफाइड. जाहिर है जैसे जैसे एवोल्यूशन हुई, इंसेक्ट जो थे वो आते गए, उनके अंदर फ्लाइट्स की एवोल्यूशन होती गई. Present day insects exhibited a wide range of structural adaptations. Like जैसे different kinds of butterflies present होना start हो गई हैं, different kinds of insects हैं, grasshoppers हैं, वो क्या होते हैं कि different shapes में आ गए हैं. ये क्या है, evolution है. अब jumping is the another terrestrial locomotion. Long legs increase the mechanical advantage. कि long legs जो होती हैं वो क्या करती हैं, mechanical advantages उसको provide करती हैं. जैसे crabs हैं, जैसे वो वाटर में भी रहते हैं, वो टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट में भी रहते हैं. ठीक है, अच्छा, मस्कुलर सिस्टम ऑफ वर्टिब्रेट्स. वर्टिब्रेट्स क्या कंटेन करते हैं, टेंडन्स. टेंडन्स क्या है, मसल्स में प्रेजेंट होते हैं, टफ होते हैं, फाइब्रस प्रोटीन कंटेन्स होते हैं. इनके अंदर लाइट एंड डार्क बैंड्स होते हैं, अटैच होते हैं स्केलेटल मसल्स के साथ. ये टेंडन्स है. अब मायोमेरस सेगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, काज द लेटरल अंडुलेशन ऑफ द ट्रंक एंड टेल. यानी कि जो टेल एंड ट्रंक है, जैसे कि बर्ड्स हो गए या रेप्टाइल्स हो गए, उनके टेल एंड ट्रंक पे जो है मायोमेरस सेगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं. लाइक इन द फिशेस जो कि उसके लोकोमोशन के अंदर, ये वाले मायोमेरस सेगमेंट्स मसल्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं, जो कि उसकी लोकोमोशन के अंदर हेल्प करते हैं.
देखिए अब ये टेंड ये बोन है, बोन के ऊपर टेंडन मसल्स अटैच हैं, टेंडन अटैच हैं और उसके बाद उसके मसल्स अटैच हैं जो कि क्या होते हैं, हमें एक उभार सा नजर आ रहा होता है, लाइक हमारे बाजू जो हैं, ये हमारी लेग्स हैं, ये क्या है हमारे टेंडन के ऊपर ये जो है मसल्स अटैच हैं हमारी बोन के ऊपर। अब ये देखिए फिशेस के अंदर मायोमेरिस प्रेजेंट हैं, ये मसल सेगमेंट्स हैं, ये क्या करते हैं वेवी होते हैं, वेवी इन शेप होते हैं और ये क्या करते हैं उसकी मूवमेंट के अंदर हेल्प करते हैं। ओके थोड़ा सा रह गया क्लास, ये टॉपिक आप खत्म करें ना, इट ये लटका जा रहा है। अच्छा फिश मूवमेंट बेस्ड ऑन द मायोमेर कंट्रैक्शन, जी कायनात यस। अच्छा मस्कुलर फोर्सेस कॉज द मायोमेर सेगमेंट, दोबारा बता दे समझ नहीं आया। मायोमेर कंट्रैक्शन जो है देखिए ये आप फिश के अंदर देख रही हैं इस फिगर में कि ये क्या है, ये वेव्स की तरह जो हैं ये मसल्स प्रेजेंट हैं, ठीक है, ये उन्होंने मसल्स की पिक्चर जो है वो स्कैन करके दी हुई है। ये मायोमेरिस मसल्स हैं, ये क्या करते हैं कॉन्ट्रेक्शन और रिलैक्सेशन करते हैं। ये जब फिश जो है उसने स्विमिंग करनी है, लोकोमोट करना है तो ये उसके अंदर हेल्प करेंगे। अब नीचे मैं बताती हूँ आपको, ये रोटेट जब करती है फिश तो उसके अंदर पड़ते हैं कॉडल, यानी कि उसके जो है टेल फिशेज जो होती हैं, टेल रीजन जो होता है उसके जो फिश ने मूव करना होता है तो क्या करते हैं टू सेगमेंट्स जो होते हैं आपस में एक दूसरे को अटैच करने से रोकते हैं, ये ना हो कि मसल्स जो हैं एक दूसरे के साथ अटैच हो जाएं और फिश जो है वो कोलैप्स कर जाए, इस वजह से ये जो है प्रेजेंट होते हैं। ऑल्टरनेट बैंड्स ऑफ द कॉडल एंड ऑफ द बॉडी प्रोपेल द फिश, यानी कि जब कॉडल एंड जो होगा उसके जो मसल्स होंगे प्रोपेल करेंगे, रिलैक्स करेंगे तो क्या होगी फिश जो है फॉरवर्ड मूव करेगी। अच्छा स्केलेटल मसल कॉन्ट्रैक्शन की अगर हम बात करें तो ईच स्केलेटल मसल हैज अ पैटर्न ऑफ अल्टरनेट लाइट एंड डार्क बैंड्स, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि लाइट एंड डार्क बैंड्स प्रेजेंट होते हैं। दे कंटेन मायोफाइब्रिल्स, स्मॉलर थ्रेड लाइक होते हैं मायोफाइब्रिल्स होते हैं, और मायोफाइब्रिल्स क्या अंदर प्रेजेंट होती है, मायोसिन होती है, एक्टिन होती है, ये प्रोटीन्स होती हैं जो कि क्या करती हैं उसके मूवमेंट में, उसके इलास्टिसिटी में और उसके अंदर जो है एनर्जी एटीपी प्रोवाइड करने में उसकी हेल्प करती हैं। आई बैंड, ए बैंड, सार्कोमेयर एंड क्रॉस ब्रिजेस, ये आप देखेंगे, ये देखें ये हमारे पास लाइट एंड डार्क, ये डार्क बैंड्स हैं, ये लाइट बैंड हैं, ये थिन एक्टिन फिलामेंट है, थिक फिलामेंट है, मायोसिन फिलामेंट है। अब ये क्या है कि जब लाइट बैंड जो है कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो डार्क बैंड जो है वो रिलैक्स करते हैं, दीज आर द बैंड्स मूवमेंट। अब इसके अलावा जो है कंट्रोल ऑफ स्केलेटल मसल कॉन्ट्रैक्शन की, कैसे जो है स्केलेटल मसल उनकी कॉन्ट्रैक्शन जो होती है रिलैक्सेशन वो कंट्रोल होती है। मोटर यूनिट कंसिस्ट ऑफ वन मोटर नर्व फाइबर, मोटर यूनिट आएगा तो मोटर नर्व फाइबर्स यहाँ पे प्रेजेंट हो जाएंगी जो कि कम्युनिकेशन में हेल्प करेंगी। न्यूरो मस्कुलर जंक्शन, यानी कि न्यूरॉन्स और मसल्स जो होते हैं आपस में जिस जंक्शन पे जो है वो आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्ट करते हैं, दैट इज कॉल्ड न्यूरो मस्कुलर जंक्शन, और ये स्पेस जो होती है सेपरेट करती है स्पेशलाइज एंड बॉडी ऑफ द मोटर नर्व फाइबर फ्रॉम द मेम्ब्रेन, ठीक है। एसिटाइल कोलाइन, ये रिलीज बाय द सिनेप्टिक वेसिकल्स इन द नर्व एंडिंग, ये केमिकल रिलीज होता है मसल्स एंडिंग के ताकि जो है मसल्स जो हैं वो मूवमेंट को परफॉर्म कर सकें। ट्रांसवर्स ट्यूब्यूल्स होती हैं, कंडक्टिंग पार्ट्स होते हैं, कैल्शियम इनमें प्रेजेंट होता है, वो कैल्शियम क्या करता है प्रोटीन के साथ बाइंड करता है, वो प्रोटीन मसल्स के अंदर प्रेजेंट होती है, दैट प्रोटीन इज कॉल्ड ट्रोपोनिन, और दूसरे और वो क्या करती है ट्रोपोमायोसिन जो है फिलामेंट उसको प्रोड्यूस करती है। थैंक यू।